नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी को हमारे यूट्यूब चैनल फार्मेसी पावर में। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे ग्रिलिंटस एलएस सिरप के बारे में। यह सिरप किस काम में आता है, कैसे काम करता है, इसके फ़ायदे क्या है, इसके साइड इफ़ेक्ट क्या है और इसके क्या क्या सावधानियाँ बरतनी चाहिए। तो यह वीडियो देखने के पहले हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं एक छोटा सा इंट्रोडक्शन के बाद। तो दोस्तों, सबसे पहले जानते हैं ग्रिलिंटस एलएस सिरप क्या है। तो ग्रिलिंटस एलएस सिरप एक कप सिरप है जिसमें 3 दवाओं का कॉम्बिनेशन होता है। इसमें जो होता है लीवोसाल्बुटामोल, एमरोक्सल हाइड्रोक्लोराइड होता है, ग्वाइफेनेसिन होता है। यह सिरप बलगम वाली खांसी और सांस की समस्या में दूर करती है। डॉक्टर के द्वारा लिखी जाती है। ये सिरप बहुत ही पॉपुलर सिरप है दोस्तों। इसका उपयोग के बारे में जानते हैं। तो बलगम वाली खांसी के लिए उपयोग किया जाता है। छाती में जमा कफ हो जाता है, उसको निकालने के लिए इसका उपयोग किया जाता है। ब्रोंकाइटिस हो जाता है, सांस लेने में आपको घबराहट वगैरह होता है, तो ऐसे समस्या में ये सिरप का उपयोग किया जाता है। साथ में अस्थमा और श्वास नली में सूजन हो जाता है, तो ऐसे कंडीशन में डॉक्टर इस सिरप को प्रिस्क्राइब करते हैं। तो यह काम कैसे करती है, तो इसमें जो आपको पहले बताया, इसमें 3 तरह का कॉम्बिनेशन होता है। लीवोसाल्बुटामोल, एमरोक्सल एंड ग्वाइफेनेसिन होता है। तो इसमें जो लीवोसाल्बुटामोल होता है दोस्तों, सांस की नलियों को खोलने में मदद करता है। और एक होता है एमरोक्सल, जो आपके गाढ़े बलगम को पतला करने में काम करता है। एक होता है ग्वाइफेनेसिन होता है दोस्तों, यह बलगम को बाहर निकालने में मदद करता है। इन तीनों को संयुक्त प्रभाव से खांसी का पूरी तरह से ठीक हो जाता है दोस्तों। अब जानते हैं ग्रिलिंटस एलएस सिरप के क्या क्या साइड इफ़ेक्ट हो सकता है इसे लेने से। तो कुछ लोगों में यह लक्षण दिख सकता है, जैसे सिर दर्द, चक्कर आना, मतली या उल्टी होना, पेट खराब हो जाना, हाथ कांपना, दिल की धड़कन तेज़ हो जाना। यदि कोई गंभीर समस्या हो तो तुरंत आप डॉक्टर से संपर्क कर सकते हैं। इसके क्या क्या सावधानियाँ बरतनी चाहिए दोस्तों ये सिरप लेने से पहले। तो डॉक्टर की सलाह के अनुसार ही लें। सबसे पहला बात, बोतल के इस्तेमाल से पहले अच्छी तरह से हिला लें, सेक कर लें ताकि पूरी तरह से मिल जाए। निर्धारित मात्रा से अधिक ना लें, जितना डॉक्टर प्रिस्क्राइब किया उतना ही मात्रा में ये सिरप को ले सकते हैं दोस्तों। और गर्भवती या स्तनपान कराने वाली महिलाओं को ये सिरप लेने से पहले डॉक्टर से सलाह लेकर यूज करना है दोस्तों। बच्चों को केवल डॉक्टर द्वारा बताई गई मात्रा में दें, उससे अधिक मात्रा में ना दें दोस्तों। इसके डोजेस के बारे में जानते हैं। इसका डोज क्या है, कितनी मात्रा में डोज लेना चाहिए। तो दवा की सही मात्रा मरीज की उम्र, बीमारी पर निर्भर करती है, इसलिए डॉक्टर द्वारा बताई गई डोज के ही पालन करें दोस्तों। उम्मीद है कि आपको ग्रिलिंटस एलएस सिरप की पूरी जानकारी मिल गई होगी। अगर वीडियो पसंद आया हो तो लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। मिलते हैं अगले वीडियो में एक नई उपयोगी जानकारी के साथ। धन्यवाद।